Good morning. Welcome back to another class of Origin and Evolution. So in the last class we finished up one particular evidence of evolution. हमने evolution start किया and in the last class we defined what is evolution. We also spoke about the paleontological evidences of evolution, which is considered to be the most important proof or most important aspect when you talk about evolution. So जो भी evolutionary biology पढ़ रहे हैं या जो भी evolutionary archaeology पढ़ रहे हैं, so predominantly they will have to study what are the techniques of how to excavate the fossils, how to estimate the age of the fossil etc. ये उनको पढ़ना है, हमको सिर्फ overview पढ़ना है जो हमने last class में पढ़ लिया. Okay. We did not speak about the significance according to your syllabus, NCERT syllabus. We did not talk about the significance of paleontological evidences because that had a relation with geological time scale. ठीक है, तो आज हम लोग geological time scale खत्म करते हैं और उसके बाद we'll take up that particular exercise. We'll take up that particular significance of paleontological evidences. ठीक है. जियोलॉजिकल टाइम स्केल, फर्स्ट ऑफ ऑल टॉक अबाउट जियोलॉजी. व्हाट इज जियोलॉजी? जियोलॉजी इज द स्टडी ऑफ अर्थ, राइट? अब बोलने का मतलब ये है, जियोलॉजिकल टाइम स्केल इज बेसिकली, इट इज गिवन बाय अ पर्सन नोन एज जियो एन. जियोलॉजिकल टाइम स्केल वाज गिवन बाय जियो एन. ठीक है, अब व्हाट डिड दिस पर्टिकुलर इंडिविजुअल टॉक अबाउट? जो पूरा राइट फ्रॉम द फॉर्मेशन ऑफ द अर्थ, ठीक है, राइट फ्रॉम द फॉर्मेशन ऑफ द अर्थ टिल द प्रेजेंट डे कंडीशन. डे आज का डेट क्या है, जो भी आज का डेट होगा, है ना, 17th of October 2020. सो राइट फ्रॉम द फॉर्मेशन ऑफ द अर्थ टिल प्रेजेंट ऑनगोइंग डे, Giovanni has classified or he has divided, subjectively divided the entire time zone. ठीक है, right from the formation of the earth till today he has divided it into different time zone. ठीक है, so सबसे prehistoric time zone, फिर historic time zone, उसके बाद जो भी ages according to कौन से age में कौन सा organism का dominance था, that is what earth has experienced. Right? Earth once upon a time was so inhabitable, it was absolutely not hostile for growth of living organisms. But slowly and steadily Earth experienced change. Earth also evolved. Earth ke paas ye potential thi to give rise to these living organisms. But over a period of time, slowly and steadily, took millions of years for Earth to cool down and to make an environment which is favorable for the growth and perpetuation, the growth and propagation of living organisms. ठीक है, तो बोलने का मतलब ये है बेटा, that Giovanni जो है, ये geological time scale is right. I told you, लिखने की ज़रूरत नहीं है, it is right. It is basically a time scale determined right from the formation of the earth to the present day condition. And according to this particular time scale, geological time scale को Giovanni has divided it into six era. ठीक है, six era, multiple era का मतलब है era divided. This era is further divided into periods. It is divided into periods. Total broadly Giovanni ने छह एराज में, एरा का मतलब समझ लो ना, एरा रेफर्स टू अ लॉन्ग एक्सटेंसिव पीरियड ऑफ टाइम. ठीक है, सिक्स एरा, वी विल टॉक अबाउट दैट इन डिटेल बिकॉज इसमें क्रोनोलॉजिकल क्वेश्चंस आ सकते हैं. ओके, सो एरा को उसने डिवाइड किया इनटू पीरियड. ठीक है, पीरियड्स को उसने फर्दर डिवाइड किया इनटू एपो. ओके, सो पहले तो उसने अर्थ को बहुत सारे अलग अलग
एराज में डिवाइड कर लिया, मतलब वन पर्टिकुलर, जैसे फॉर एग्जांपल एक एरा है जिसको हम बोलते हैं अजॉइक एरा। अजॉइक एरा रेफर्स टू, नाम बता रहा है, अजॉइक एरा इज दैट टाइम वेयर देयर नो लिविंग ऑर्गेनिजम्स बट द प्रीकर्सर रेसिपी, जो इंग्रेडिएंट्स फॉर्म हो रहे थे ये हो रहा था, right? So when you talk about formation of these living entities, protobiont, etc., etc., ये already होने चालू हो गए थे। So Azoic era refers to a time where there were no organism. It was a time where chemical evolution took place. ठीक है? तो ऐसे उसने अलग-अलग eras में divide किया है, और not every era, जैसे for example Azoic era को उसको further divide करने को कोई scope ही नहीं था। ठीक है, तो जो भी एरा है, जैसे मीजोजोइक एरा है, सीनोजोइक एरा है, तो सच एरास हैज बीन डिवाइडेड इनटू डिफरेंट डिफरेंट पीरियड्स। ठीक है, ऑल टुगेदर दैट पीरियड इज फर्दर डिवाइडेड इनटू एपोक। ठीक है, सो इन अदर वर्ड्स ये आपको याद करना है इन ऑर्डर। अब वो ऑर्डर में कैसे याद करेंगे, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग क्या बोलते हैं उसको, हम कोड बनाएंगे जिससे हम लोगों को ये पूरा ऑर्डर में याद हो जाएगा। बट अब ऑर्डर में याद करने के लिए आपको इसको एक स्टोरी के जैसे याद करना है। यू हैव टू बी वेरी वेल अंडरस्टूड विद अ टॉपिक कॉल्ड एज एनिमल किंगडम। अगर एनिमल किंगडम अच्छे से आता है, प्लांट किंगडम अच्छे से आता है, तो आपको ये पर्टिकुलर टॉपिक बहुत इजीली हो जाएगा। ठीक है, अब बिफोर वी स्टार्ट, थोड़ा सा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जो आपको चाहिए विद रिस्पेक्ट टू दिस पर्टिकुलर टॉपिक, दैट we predict, we hypothesize ki once upon a time when the organism is at its dominance, the organism grows in size. theek hai, jise ab agar aap dekhte ho to humans ka dominance bahut zyada hai, because humans have their own potential to think, they have their own potential to react to the surroundings, consciously react to the surrounding and various other factors. बट एक टाइम था जब ह्यूमंस नहीं थे, बट तभी भी कोई तो एक राजा था। ठीक है, एंड दैट टाइम वाज डायनासोर्स। डायनासोर एक ऐसा टाइम था जब वाइल्ड एनिमल्स, जो आज हम बोलते हैं ना वाइल्ड एनिमल्स, जंगल का राजा शेर होता है, राइट? तो अब जंगल का राजा क्यों बना हो, बिकॉज ही इज द वन हु हैज अ वेरी डिफरेंट काइंड ऑफ पर्सनैलिटी। ही इज फेरोशियस, ही इज एब्सोल्युटली, he is not tameable, he likes to control, and he is that one personality jisse baaki sab darte hain, correct? To वैसे ही every in animal kingdom every particular organism has its own sort of, kya bolte hain usko, set of rules. tab bolne ka matlab ye hai beta ki aise hum predict karte hain ki aaj ke jo present day scorpions hai, they're so tiny, right? But once upon a time when there were no humans, when there were no herbivores, carnivores, jab development still chal raha tha, that time scorpions were extremely huge. They were just a size of a Mercedes car. Dragonfly was just the size of a helicopter. ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे हम cockroaches, for that particular matter, cockroaches की भी size बहुत बड़ी थी. But since the earth experienced unfavorable condition, और ये unfavorable condition में survive करने के लिए एक अच्छा सा idea हो जाता है, that is you decrease your size such that you can hide up in any particular crevices, in any particular crack. ठीक है, और आप natural या फिर आप burrow कर सकते हो अपने आप को, और जो over the surface, earth के surface के ऊपर जो भी changes होना है, you will be unaffected by that. Correct? So in other words, एक ऐसा time zone where organisms were formed. Some organisms which were very fit to survive, they survived. And some organisms which were absolutely creating hazards. They were hazardous to the nature. They were hazardous to the ecosystem. वो सब organisms were wiped out. आप imagine कर लो कि आज भी अगर ऐसे बड़े बड़े स्कॉर्पियंस होते तो क्या हम जिंदा रहते? कॉमन सेंस बेटा, है ना? टुडे वी हैव नॉट एक्सपीरियंस दोज हैवॉक ऑफ स्पाइडर्स, है ना? हमारे घर में इतना छोटा छोटा जो स्पाइडर्स होते हैं, छोटे छोटे, बट व्हेन यू गो टू अफ्रीका, व्हेन यू गो टू साउथ अमेरिका, देयर स्पाइडर्स आर एब्सोल्युटली डेंजरस। टेरेंट्यूला,
आपने देखा होगा टेरेंटुला का साइज ही कितना बड़ा होता है, मतलब आप समझ सकते हो कि एक ही पर्टिकुलर क्या बोलते हैं उसके जीनस है, बट दे हैव डिफरेंट टाइप ऑफ स्पीशीज, सम आर लार्जर, सम आर एक्सट्रीमली लार्जर, सम आर पॉइजनस, सम आर नॉर्मल, जैसे ब्लैक विडो स्पाइडर जो है दैट्स अगेन वेरी डेंजरस, सम स्पाइडर्स हैव गॉट दैट पॉइजन व्हिच इज एब्सोल्युटली व्हिच मेक्स ह्यूमन गेट स्केयर्ड ऑफ देम. तो घूम फिर कर बात अगेन कमिंग बैक टू द सेम ओल्ड स्टोरी कि व्हेन एक जब एक ऑर्गेनिज्म का डोमिनेंस होगा दैट ऑर्गेनिज्म विल बी ऑफ ह्यूज साइज जस्ट टू ओवरपावर, जस्ट टू शो देयर डोमिनेंस टू द नेचर एंड टू ओवरपावर द एग्जिस्टिंग ऑर्गेनिजम्स. ठीक है, अब स्टोरी हमारी ऐसे जाती है कि लाइफ का जो रेसिपी है दैट वाज स्टार्टेड इन ओशन, तो डेफिनेटली सेल्स भी ओशन में बने होंगे, करेक्ट, एंड डेफिनेटली दी सेल्स गॉट रीअरेंज्ड, दी सेल्स फ्रॉम प्रोकैरियोट दे बिकेम यूकैरियोट एंड फ्रॉम यूकैरियोट दे बिकेम सेल एग्रीगेट टाइप एंड स्लोली एंड स्टेडली दी सेल्स दे एग्रीगेटेड टुगेदर शोइंग टिश्यू लेवल टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है, सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, माय मिस्टेक, सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, डिविजन ऑफ लेबर शो कर दिया उन्होंने एंड दे वर नेम्ड एज प्रेजेंट डे स्पंजेस. ठीक है, पॉरीफेरा, अब धीरे धीरे पॉरीफेरा से सिलेंड्रेटा बने, धीरे धीरे कॉम्प्लेक्सिटी आती गई. कॉम्प्लेक्सिटी क्यों आएगी, व्हेन देयर इज कॉम्पिटिशन फॉर फूड, व्हेन देयर इज कॉम्पिटिशन फॉर द न्यूट्रिएंट्स. ठीक है, सो तब जाकर हम अपने आप को थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं. सो स्लोली एंड स्टेडली जनरेशन आफ्टर जनरेशन, पॉपुलेशन आफ्टर पॉपुलेशन, द ऑर्गेनिजम्स स्पंजेस दे स्टार्टेड टू डेवलप, दे स्टार्टेड टू शो सर्टेन न्यू कैरेक्टरिस्टिक्स एंड नाउ दे स्टार्टेड टू प्रोपगेट. अल्टीमेटली एक ऑर्गेनिज्म कॉन्शियसली, एक ऑर्गेनिज्म को चाहिए क्या, क्योंकि ह्यूमंस को अलग से रखते हैं बिकॉज ह्यूमंस के पास इतनी अच्छी एबिलिटी है टू यूज देयर ब्रेन. We have this ability, that is why we are listening to the lectures, right? Keep humans apart. We are just one species who have dominated the entire earth. Correct? Ab humans ko agar aap side pe rakhoge, baaki organisms ki kya requirement hai? Ek sher ki kya requirement hai? Khana khao. Theek hai, shikar kar lo, khana khao. Aur then breed karo, aur apne aap khushi, razi, khushi, asmat, happy family, lovely family karke raho. Right? Apart from, if you consider humans, humans have all these desires. But when you talk about a zebra, when you talk about an elephant, when you talk about these other organisms, elephant ki koi desire nahi hoti ki aaj mujhe ganne khane ki ichcha ho rahi hai, aaj mujhe makke khane ki ichcha ho rahi hai, hai na? Lions also don't have this preferences ki, oh, let's go and look out for some nice, handsome deer. और टुडे लेट्स गो एंड किल सम बारहसिंगा. तो बोलने का मतलब ये है कि एवरीवन, एवरी पर्टिकुलर इंडिविजुअल एग्जिस्टिंग इन द एनिमल वर्ल्ड, इन द एनिमल किंगडम, इज उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, सिर्फ दो चीज, सक्सेसिव फीडिंग एंड सक्सेसिव ब्रीडिंग. सक्सेसफुल, माय मिस्टेक, सक्सेसिव नहीं, सक्सेसफुल, सक्सेसफुल फीडिंग एंड सक्सेसफुल ब्रीडिंग, दैट इज व्हाट इज द अल्टीमेट पर्पज ऑफ लाइफ फॉर अदर ऑर्गेनिजम्स. ठीक है, मैं खाऊंगा अपने, क्यों खाऊंगा, बिकॉज आई वॉन्ट टू बी अलाइव, आई वॉन्ट टू बी हेल्दी, करेक्ट, एंड ऑल्सो वन पर्टिकुलर नोशन इज दैट आई हैव टू पास माई जीन्स टू द नेक्स्ट कमिंग जेनरेशन, राइट. सो पूरी की पूरी जो स्टोरी है ये अल्टीमेटली वी आर बींग मॉर्टल by transferring our genes to the next generation. So in other words, this is nothing but the principle of life. An organism chooses reproduction over death, hai na? Aur jaise mantis ki story maine aapko batayi thi, mantis, praying mantis jo hai, the male praying mantis only breeds once in the lifespan, theek hai, ultimately result kya hai, mar jayega, aur the female mantis will feed on the brain so that the female can propagate its progeny to the nature. Similar the story with the octopus, hai na? Octopus, it's very difficult for these octopus to survive, it's very difficult to restore the number of octopus because octopus being smart organism, I don't know why how these Chinese people are so ruthless that they can eat such huge
ब्यूटीफुल लुकिंग ऑर्गेनिजम्स, एनिमल वर्ल्ड इज सो ब्यूटीफुल। अगर आप देखते हो ना कि ओवर द अर्थ अगर आप बोलते हो कि इतनी सारी वैरायटी है, अंडर द ओशन ऑल्सो इट्स अ डिफरेंट वर्ल्ड ऑल टुगेदर। मतलब आप ये समझो कि अर्थ में देर आर टू वर्ल्ड्स एग्जिस्टिंग, इन अदर वर्ड्स अर्थ में दो प्लैनेट्स एग्जिस्ट कर रहे हैं बेटा, ठीक है। एक ऐसा प्लैनेट जहां पे सॉइल है, एयर है, और एक दूसरा प्लैनेट जहां पे वॉटर है एंड एयर है, एयर इन द फॉर्म ऑफ डिसॉल्वड ऑक्सीजन। बट बाकी सब तो सेम ही है, ऊपर भी फ्लोर्स है, ऊपर भी माउंटेन्स है, नीचे भी देर आर माउंटेन्स, देर आर डिप्रेशन, देर आर प्लैट्यूज। सो इन अदर वर्ड्स इट्स अ कंप्लीट डिफरेंट वर्ल्ड ऑल टुगेदर इन द ओशन एंड अबाउ द ओशन, ठीक है। मतलब आप ये समझ लो बेटा कि अगर बाय चांस अगर कोई ऐसा प्लैनेट मिल गया जिसमें लाइफ है, सो यू कैन एक्सपेक्ट कि इधर देयर आल्सो ह्यूमंस आर मच मोर वेल वर्स्ड देन अस, ठीक है। या फिर या ऐसे स्टेट में हो सकते हैं होमो सेपियन फ्यूचरलिस्ट, डॉक्टर शपीरो करके जापानीज साइंटिस्ट है जिसने ह्यूमन होमो सेपियन फ्यूचरलिस्ट का स्ट्रक्चर प्रिडिक्ट किया है। एग्जैक्टली लुक जस्ट लाइक द एलियंस, जो प्रेजेंट डे एलियंस की आपने बहुत सारी यूएफओ एलियंस के बारे में बहुत सारी न्यूज सुनी होगी और कुछ फोटोज भी देखे होंगे, तो डॉक्टर शपीरो बेसिकली टेल्स दैट ह्यूमन होमो सेपियन फ्यूचरलिस्ट विल ऑल्सो बी लुकिंग दैट वे। मतलब तब एक ऐसा कंडीशन आ जाएगा when the human's ability to think about self, you know, enhancement, self development will absolutely lose, ठीक है। तो वो इंसान को फर्क नहीं पड़ेगा कि हम कैसे दिख रहे हैं, जैसे हम क्या पहन रहे हैं, जैसे पीके में दिखाया था कुछ भी पहन के नहीं आता है वो, है ना। So anyways, let's not talk 18 plus in this particular class. It's very beautiful when you, मतलब अगर बोलना चाहे तो बहुत सारी चीजें बोल सकते हैं बेटा, बट अभी वो ये कि वीडियो की रिस्ट्रिक्शन है, जब हम कहाँ पे रुके, कहाँ पे हम एक्स्ट्रा फोकस करें, वीडियो भी बहुत एक्सटेंसिवली लंबी नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आप लोग बीच वीडियो में मर जाते हो, है ना। तो बोलने का मतलब ये है, आई हैव टू कीप कैलकुलेटिवली, आई हैव टू टॉक अबाउट एवरीथिंग एनी विच वेज। अब आते हैं थोड़ा सा डायनासोर्स के ऊपर। एक टाइम था जब डायनासोर्स वेर ओवर पावरिंग दिस पर्टिकुलर अर्थ, ठीक है। मतलब ऑन दी सरफेस ऑफ दी अर्थ, ऑन दी सरफेस ऑफ दी सॉइल बहुत सारे डायनासोर्स थे। क्या डायनासोर्स पानी में भी जाकर कॉन्कर कर गए? यस, एनसीईआरटी में भी ये चीज लिखा हुआ है बेटा, दैट अ रेप्टाइल वेंट बैक टू वॉटर। मतलब आप ये समझ रहे हो कि रेप्टाइल इज सपोजिटली इट्स अ लैंड क्रॉलर, करेक्ट। रेप्टाइल्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर ही ये है कि इट हैज टू लिव इन लैंड, correct, but when you talk about conquering, when you talk about they also have that king, they also feel that they're Alexander the Great, correct. So in other words, every organism is territorial. आपको भी एक चीज चाहिए, खाना पीना, apart from breeding you also required a shelter, right. Every organism requires a shelter. Every particular pet dog को भी देखते हो तो वो अपनी जगह से possessive है। So every particular organism is क्या बोलते हैं उसको, is very particular with the shelter, is very territorial. So dinosaurs का भी age ऐसा ही था कि पहले dinosaurs emerge हुए, अब धीरे धीरे next generation after generation में dinosaurs की size unusually बड़ी होती गई, ठीक है। अब छोटा डायनासोर से स्टार्ट किया, बड़े होते गए, अब दो बड़े डायनासोर्स मेट करेंगे, और बड़ा होते गया। सो सच ह्यूज मैग्निफिसेंट जाइगेंटिक ऑर्गेनिजम्स वर क्रिएटेड बाय द नेचर बाय चेंजेस एट देयर जेनेटिक लेवल। बट ऑर्गेनिजम्स की साइज इतनी ज्यादा हो गई, पहले तो ऐसा था कि इनिशियली दे वर ओनली हर्बीवर्स, ठीक है, बट धीरे धीरे क्या हो गया, हर्बीवोरस के लिए भी कंपटीशन नाम की भी चीज होती है ना, खाना वाना खत्म हो गया है, ठीक है। एंड स्लोली एंड स्टेडली, अगर भूख, वो ही होता है ना कि भूख इंसान से कुछ भी करा सकता है, सो स्लोली एंड स्टेडली फूड खत्म होने गया, खत्म होते गया, एंड नाउ दीज ऑर्गेनिज्म स्टार्टेड टू लुक आउट फॉर सम अदर फूड। जैसे चाइना वालों ने यही किया, इतनी सारी चीजें है खाने के लिए, इतना सारा वेजिटेशन है खाने के लिए, इतने सारे डिफरेंट टाइप ऑफ वेजिटेशंस है, इतने डिफरेंट टाइप ऑफ फ्रूट्स है, वेजिटेबल्स है, बट स्टिल दे वांट टू ईट द
those beautiful looking creatures. I totally agree something on that particular point. कुछ physical requirements होती है बेटा, है ना? I am not against non-vegetarians, but some physical requirement is definitely there. अगर एक pregnant lady है, उस pregnant lady को हमको बहुत ज़्यादा feed and proper nutrition देना पड़ेगा, right? So proper nutrition के लिए we'll have to give her enough amount of milk, we'll have to feed her enough amount of proteins, so that the entire growth of that coming next generation जो है, वो सही हो, ठीक है? बट फीडिंग रिक्वायरमेंट अगर है, अगर न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट है, तो दैट न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट कैन बी इजीली फेड बाय इवन वेजिटेरियन फूड, बाय इवन एग्स, है ना? या फिर चिकन ले लो, या फिर जो छोटे छोटे बर्ड्स जिनकी लाइफ स्पैन छोटी होती है और जिनकी प्रोपोगेशन रेट बहुत बड़ी होती है, राइट? सो इन अदर वर्ड्स चिकन है, देन अ लॉट ऑफ पीपल आर वेरी यू नो frequent lamb eaters या goat eaters. So in other words, क्या बोलते हैं उसको, physical या nutritional requirement एक अलग चीज है जिसके लिए हम non-vegetarian खाते हैं, non-vegetarian food consume करते हैं only for physical requirement. But now the condition is not the same. We are slowly and steadily turning out to be animalistic. ठीक है, चाइना में लोग इतने ब्यूटीफुल क्लैम्स खा लेते हैं, इतने ब्यूटीफुल लॉबस्टर खा लेते हैं, इंडिया में भी खाते हैं, डजंट रियली मैटर, इतने बड़े बड़े ऑक्टोपस खा लेते हैं. सो फॉर देम दे एब्सोल्युटली नो द टेस्ट ऑफ अ स्नेल. ये टाइप का स्नेल का अलग टेस्ट होता है, ये ऑक्टोपस का अलग टेस्ट होता है, ना स्क्विड का अलग टेस्ट होता है. सो टेक्निकली ऑल ऑफ दैट इज एब्सोल्युटली फिट. मतलब आप समझो कि उनकी जो टेस्ट रिसेप्टर्स है, दैट इज रिएक्टिंग समथिंग एल्स, इट इज रिएक्टिंग इन अ डिफरेंट वे ऑल टुगेदर. बट हमारी जो टेस्ट रिसेप्टर्स है, वी आर ओनली पर्टिकुलर विद स्वीट, सॉल्ट, तीखा एंड ऑल दैट पर्टिकुलर टेस्ट. सो घूम फिर कर बात ये है कि वी आर ऑल्सो टर्निंग आउट टू बी एनिमल्स. ठीक है, अब ऐसा हो रहा है, एनिमल्स शिकार करते थे, राइट? सो दे डोंट हैड अ, दे डिड हैव अ चॉइस, बट दीस ऑर्गेनिजम्स आर सो वी, बट टुडे वी हैव अ चॉइस, राइट? इफ आई हैव अ चॉइस, आई विल डेफिनेटली प्रेफर टोफू, राइट? आई विल डेफिनेटली प्रेफर टोफू पनीर ओवर चिकन. ठीक है, बिकॉज समवेयर डाउन द लाइन, आई अगेन समवेयर डाउन द लाइन, ये चीजें भी है बेटा कि एनिमल क्रुएल्टी कम करोगे तो समवेयर डाउन द लाइन देयर इज अ स्कोप कि हम नेचर को थोड़ा सा, जितना हमने नेचर से लिया वो हम वापस कर सकते हैं. कंडीशंस आर नॉट द सेम. ये पूरी स्टोरी, ये पूरी टाइम स्केल बताता है कि अर्थ में कंडीशंस आते गई, बट दैट कंडीशन वाज स्पैंड बिटवीन अ लॉन्ग टाइम, अ लॉन्ग यू नो कैलकुलेटेड इयर्स, राइट? एंड टुडे आल्सो एवोल्यूशन इज टेकिंग प्लेस, टुडे आल्सो द वर्ल्ड इज चेंजिंग. Either it is changing, I mean, आपको पहले लेक्चर में बोला था, we start from something and we die with the same thing, right? Earth started as a fiery ball, Earth will again end as a fiery ball. A lot of postulates say this, that Earth will go ahead, sun will increase in the size and Earth will merge with the sun and ultimately everything will become one. The theory of singularity. तो बहुत सारी चीजें है बेटा बात करने के लिए, तो ये टॉपिक पे बहुत बात कर सकते हैं. इतनी ब्यूटीफुल यू नो जर्नी है, राइट? सो बट स्टिकिंग टू द सिलेबस, वी विल हैव टू टॉक व्हाट डज दिस एंटायर जियोलॉजिकल टाइम स्केल टॉक अबाउट. आपको याद क्या रखना है, आपको ऑर्डर याद रखनी है, ऑर्डर के अलावा आपको ये याद रखना है कि कौन से एरा में, कौन से एज में, व्हाट इज द, what is the age of reptiles, what is the age of fishes. मतलब age of fishes का मतलब एक ऐसा time जब fishes ही fishes थे. मतलब आज age of mammals है, age of man है, mammals में भी age of man है, right? So we are the overloaded population. एक time था जब कोई organism नहीं था, सिर्फ fishes थे. अब आप ये भी समझ रहे हो कि everything is a result of competition, right? तो fishes से amphibians क्यों बने होंगे? Because ocean was the only one territory. ठीक है, ocean was the only one territory, and if you have to live in that territory, you will have to be very subdued. You have to be feeling, if you are very weak, you will have to live that weakness. ठीक है, तो कुछ organisms ने थोड़ा थोड़ा
क्योंकि वहां पे खाना कम हो रहा था और हंटिंग इतनी ज्यादा हो रही थी पानी में, वो ओशन में हंटिंग इतना सारा हो रहा था. सो ओवर पीरियड ऑफ टाइम सम ऑर्गेनिजम्स व्हिच आर स्मार्ट लाइक सम ऑर्गेनिजम्स स्टार्टेड टू लुक आउट फॉर सम अदर सोर्स, सम अदर एस्केप स्ट्रैटेजी. तो फिशेस स्लोली एंड स्टेडली एस्केप होते गए, फिशेस बॉर्डर्स में आते गए, शैलो वाटर्स में आते गए एंड स्लोली एंड स्टेडली शैलो वाटर्स में ब्रीड करते गए. अब नाउ व्हेन यू टॉक अबाउट शैलो वाटर्स में ब्रीड करना, मोस्ट ऑफ द पार्ट इज अबव द वाटर, है ना, आपको ऑक्सीजन की लिमिटेड रिक्वायरमेंट होगी. तो स्लोली एंड स्टेडली दीज ऑर्गेनिज्म स्टार्टेड टू डेवलप, दे स्टार्टेड टू बिल्ड अप लंग्स इन देयर जनरेशन आफ्टर जनरेशन, पॉपुलेशन आफ्टर पॉपुलेशन. एक पॉपुलेशन ऐसा है जिसमें लंग लाइक ग्रोथ दिखा एंड नाउ दीज फिशेस व्हिच हैड पोजेशन ऑफ लंग्स, these fishes were named as lung fishes. अब यही lung fishes के पास ability ये थी कि वो पानी में भी रह सकते हैं और land में भी रह सकते हैं. And slowly and steadily the lung fishes, because अगर आप बहुत ज़्यादा time, again time differ कर रहा है, अगर आप बहुत ज़्यादा time पानी में रह रहे हैं तो you require fins. But अगर आप maximum time पानी के बाहर रह रहे हो and you can't swim over the earth. So and on the earth you have to walk. So slowly and steadily, generation after generation, these fins, which were absolutely thin sliced up, these fins started to develop thicker. They became fleshy, and these fleshy and heavy fins are not very efficient to swim, but they are very efficient to walk. So slowly and steadily, these lung fishes they emerged. They brought about changes in the generations, subsequent generations, such that they obtained or they got this gift of limbs. And now they have been called as tetrapoda. Correct? So, ऐसे धीरे-धीरे fishes के बाद amphibians आए, amphibians के बाद reptiles आए. अब reptiles से दो story निकलती है. Reptiles से एक diversion जाता है birds की तरफ, दूसरा diversion जाता है mammals की तरफ. So now let's go ahead and list out what are the different era, six era जो हमने बात किया था. Let's go ahead and discuss what are the different type of era. The first era which we have to talk about is Azoic era. Azoic era is also referred to as naam nahi hai, is naam se pata chal raha hai, absence of living organisms. So in other words, Azoic era is also referred to as Age of Chemical Evolution. Age of Chemical Evolution. ठीक है बेटा, तो Azoic era में conditions कैसे होंगी? एकदम harsh condition. Reducing environment, gases इतने leaching gases थे, ठीक है? Recurrent क्या बोलते हैं उसको? Temperature changes, ठीक है? Heavy rainfalls. Movement of the क्या बोलते हैं इसको, too much of tsunami like condition in the changes in the ocean, then spread of these land pieces etc. so temperature was comparatively very harsh in these conditions. ठीक है, so Azoic era हम assume करते हैं कि life 4.5 earth जब form हुआ था तब से Azoic era चल रहा है. ठीक है, 4.5 billion years ago ये era था where there were no life, but the proto मतलब the preparatory phase of formation of life was supposedly started. ठीक है, the next era which we talk about, is Archaeozoic era. Archaeozoic era is also referred to as age of invisible life. Age of invisible life. Okay. अब common sense है बेटा, Archaeozoic era मतलब नाम बता रहा है, आर्की बैक्टीरिया का formation चालू हो गया था, chemical evolution हुआ. ठीक है, प्रोटोबायोंट्स फॉर्म हुए, प्रोटोबायोंट्स से यूबायोंट फॉर्म हुए और एक आर्की बैक्टीरिया बन गया.
right? And these archaebacteria, the entire earth was just looking barren. But अगर मैं उस जमाने में रहता और अगर मेरे पास उस जमाने में माइक्रोस्कोप होता and if maybe I would have taken a sample of water and saw it under the microscope, I would have seen n number of different type of organisms. That is what this particular era talks about. ठीक है बेटा? Okay. So in other words, Archaeozoic era is that time when prokaryotes emerged. फिर prokaryotes से eukaryotes originated. Prokaryotes emerged हुए. Prokaryotes का dominance था. Dominance of prokaryotes. And then ultimately they were eukaryotes which originated. Okay, beta. So eukaryotes originated on that particular point. Okay. So, अब slowly and steadily eukaryotes originate हुए हैं. Eukaryotes अभी इतने ज़्यादा number में हो गए हैं. Some similar cells, they started to organize in, they started to come closer to each other. They started to form a singular association, and now they started to develop into a visible organism. ठीक है बेटा? So, Azoic में life नहीं था, Archaeozoic में life था. ठीक है, कंडीशंस अब मैं वो सब मैं नहीं लिख रहा हूँ बेटा. आर्कियोजोइक में कंडीशंस ऐसी थी, हेवी रेन्स, ग्लेशिएशन, टेम्परेचर, ये सब एक्स्ट्रा जो कंडीशंस हैं वो बात करेंगे. बात करने की जरूरत ही नहीं है ऑन दैट पर्टिकुलर पॉइंट, बिकॉज कंडीशंस के ऊपर आपको क्वेश्चन नहीं आएंगे और आपको पता ही होगा कि ऐसे कंडीशंस क्या होंगे इस टाइम आर्कियोजोइक में कंडीशंस क्या होगा. ठीक है, सो इन अदर वर्ड्स this was that time when slowly and steadily indirect method se organisms ko estimate kiya ja sakta hai. So in other words, if you talk about stromatolites is an indirect examination, indirect estimation ki ye bolna ki stromatolites to bacterial population se bana hua hai. theek hai, to ye bacterial population 3.5 billion years ago ka hai. theek hai, so now please understand this particular topic that prokaryotes dominance में चले गए. ठीक है, अब prokaryotes slowly and steadily started to show certain changes, certain development in their cellular origin, and they started to become eukaryotes. अब एक ऐसा टाइम आया बेटा जब पूरे के पूरे ओशन में they were only and only eukaryotes, but still in the ocean. ठीक है, ओशन में they were only eukaryotes. ठीक है, अब ये eukaryotes I told you they started to aggregate, and अब अगर एग्रीगेट होना है, ठीक है, तो यू विल हैव टू हैव डिफरेंट टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स, यू विल हैव टू हैव लार्ज नंबर ऑफ दीज यूकैरियोट्स. ठीक है, और जब एक छोटा नंबर, अब तो यहां पे तो सिर्फ यूकैरियोट्स ओरिजिनेट हुए हैं. ठीक है, अब ये यूकैरियोट्स दे शो दे रैपिडली गो अहेड एंड मल्टीप्लाई. ठीक है, नए नए ऑर्गेनिजम्स हैं. ठीक है, बिग बॉस के घर में नए नए जाते हो तो आप आपका ब्रेड पकड़ ले सकते हो, यू गेट द अपॉर्चुनिटी टू चूज. करेक्ट, सिमिलरली यहाँ पे भी यूकैरियोट्स ने अपना नंबर बहुत ज्यादा इंक्रीज कर लिया. सो नाउ दे हैव दिस अपॉर्चुनिटी टू चूज टू डेवलप इनटू अ जनरेशन आफ्टर जनरेशन स्टार्टेड टू डेवलप इनटू अ अनदर स्पीशीज दैट इज स्पंजेस देन सिलेंट्रेट्स एक्सेट्रा. बट ये होने से पहले देयर वाज द फर्स्ट ग्रेट रेवोल्यूशन टू प्लेस. फर्स्ट, अभी एक रेवोल्यूशन एक ऐसा टाइम पीरियड है बेटा जहां पे मैक्सिमम एक्सपोनेंशियल ग्रोथ इन नंबर्स एंड एक्सपोनेंशियल ग्रोथ इन दी वैरायटीज टेक प्लेस. ठीक है, ये एक ऐसा रेवोल्यूशन है. सो आपको ये पूछा जा सकता है अर्जॉइक आर्कियोजॉइक की कोई रेवोल्यूशन नहीं है बिकॉज लाइफ का कोई जिक्र ही नहीं है यहाँ पे. ठीक है, बट आर्कियोजॉइक के बाद लाइफ का, आर्कियोजॉइक में लाइफ का क्या बोलते हैं उसको, लाइफ का I don't know why my falling short of words in English today. तो life का उल्लेख
तो लाइफ का उल्लेख यहाँ पे दिखता है, तो डेफिनेटली द लाइफ हैज टू प्रोपगेट एंड परपेचुएट, राइट? सो इट इंक्रीज्ड इन नंबर एंड दैट इज रेफर्ड टू एज द फर्स्ट ग्रेट रेवोल्यूशन। आर्कियोजोइक के बाद क्या हुआ बेटा? फर्स्ट ग्रेट रेवोल्यूशन, एक ऐसा टाइम बेटा जब दी एक्सपोनेंशियल नंबर एंड एक्सपोनेंशियल वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स वेयर सीन। ओके, आफ्टर फर्स्ट ग्रेट रेवोल्यूशन, मैंने आपको बताया कि फर्स्ट ग्रेट रेवोल्यूशन के बाद अगर आप क्वेश्चन को शायद देखते तो आपको बहुत सारे ऐसे जमा हुए है ना, बहुत सारे ऐसे एग्रीगेटेड स्पंजेस दिखते, सिलेंट्रेट्स दिखते है ना। सो द नेक्स्ट एरा विच वी टॉक अबाउट, सो द नेक्स्ट टाइप ऑफ एरा विच वी विल हैव टू स्पीक अबाउट इज प्रोटेरोजोइक एरा। द थर्ड एरा इज प्रोटेरोजोइक एरा। ठीक है, तो प्रोटेरोजोइक एरा इज बेसिकली, इसका कोई ऐसे सब्जेक्टिव अलग सा नाम स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं तो प्रोटेरोजोइक एरा इज दैट एरा वेयर यू कुड हैव सीन स्पंजेस, यू कुड हैव सीन ग्रोथ ऑफ एल्गल ग्रोथ अंडर द वाटर, यू कुड हैव सीन सिलेंट्रेट्स। सो इन अदर वर्ड्स दिखने चालू हो गए ऑर्गेनिजम्स, यहां पे दिख नहीं रहे थे, बिल्कुल ऑर्गेनिज्म थे नहीं। सो प्रोटेरोजोइक एरा इज ऑल्सो रेफर्ड टू एज दी विजिबल एरा, इट इज रेफर्ड टू एज दी एज ऑफ विजिबल लिविंग ऑर्गेनिजम्स या विजिबल लाइफ। ठीक है, सो प्रोटेरोजोइक एरा इज रेफर्ड टू एज विजिबल एरा। और प्रोटेरोजोइक एरा में क्या क्या हुए होंगे बेटा, कि प्रोटेरोजोइक एरा में डेवलपमेंट ऑफ पॉलीफेरल्स, सिलेंट्रेट्स, मरीन एल्गे, ये सब चीजें हुई होंगी ऑन दैट पर्टिकुलर पॉइंट। इफ आई एम मिसिंग आउट ऑन समथिंग, दैट इज स्लोली एंड स्टेडली एल्गे हो गया फॉर्मेशन, एनिलिड्स फॉर्म हो गए होंगे, ठीक है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। सो सच ऑर्गेनिजम्स वुड हैव बीन सीन। ठीक है, अब प्रोटेरोजोइक एरा में स्लोली एंड स्टेडली ओशन में इतना ज्यादा सेडेंटरी ऑर्गेनिजम्स, मूविंग ऑर्गेनिजम्स ये सब डेवलप हो गए। ठीक है, अब इनका डोमिनेंस था तो अब इनमें से ही कोई ऑर्गेनिज्म बनेगा, इनमें से ही कोई ऑर्गेनिज्म डेवलप होगा एंड दैट विल एक्ट एज अ सुपर पावर ऑर्गेनिज्म व्हिच विल फीड ऑन दीज मटीरियल्स और व्हिच विल फीड ऑन दीज पर्टिकुलर लाइफ। सो स्लोली एंड स्टेडली प्रोटेरोजोइक एरा के बाद हुआ, we are going in the order, ठीक है, प्रोटेरोजोइक एरा के बाद जो हुआ that is second great revolution, second great revolution। तो सेकेंड ग्रेट रेवोल्यूशन हुआ, ठीक है, अब सेकेंड ग्रेट रेवोल्यूशन आई टोल्ड यू पॉलीफेरल्स बने, सिलेंट्रेट्स बने, यहां पे और भी लिख लेते हैं, एनिलिड्स भी बने होंगे, सिंपलर ऑर्गेनिजम्स है ना, एनिमल किंगडम की तरफ चला चलते हैं, तो टीनोफोरेंस बने होंगे, टीनोफोरेंस तो अभी अभी डिस्कवर हुआ बट वी आर अज्यूमिंग कि वो बहुत पहले से है अपने साथ। ठीक है, सो एनिलिड्स, यही सब ऑर्गेनिजम्स, मोलस्क डेवलप हुए होंगे। सो सम, सो इन अदर वर्ड्स, एक ऐसा टाइम वेयर द ओशन वाज कंप्लीटली फ्लडेड, इट वाज कंप्लीटली ऑक्यूपाइड बाय दीज ऑर्गेनिक और दिस ओशन ऑर्गेनिजम्स। ठीक है, तो ओशन ऑर्गेनिजम्स को भी खाने वाले भी बनने चाहिए, तो खाने वाले कब बने? आफ्टर द सेकेंड ग्रेट रेवोल्यूशन, बिकॉज ओशन में इतना सारा फूड सोर्सेज अवेलेबल हुआ था। अगर ये फूड सोर्सेज अवेलेबल है बट उसको यूज करने वाले कोई नहीं है, सो अल्टीमेटली दैट विल स्टार्ट डीकंपोजिंग एंड दैट डीकंपोजिशन विल अगेन कॉज डेथ ऑफ द लाइफ। सो अगर
फूड सोर्सेज अवेलेबल हो रही है नेचर में, तो उसको खाने वाला भी बना होगा. अभी अंडरस्टैंडिंग इट. सो स्लोली एंड स्टेडली आफ्टर द सेकंड ग्रेट रेवोल्यूशन द फोर्थ एरा स्टार्टेड. अब जितने भी हम रेवोल्यूशन देखेंगे वो हर एक एरा के बाद में एक रेवोल्यूशन है. रेवोल्यूशन है मैं ठीक है. सो द फोर्थ रेवोल्यूशन व्हिच वी टॉक अबाउट इज द पैलियोज़ोइक एरा. Paleo refers to fossil, the era of fossil records. So मतलब ये आज जो हमको fossils मिल रहे हैं, available fossils मिल रहे हैं, जो animals के fossils मिल रहे हैं, human fossils नहीं, animals के other fossils मिल रहे हैं, they are all from the Paleozoic era. और in other words, Paleozoic era is that time which can be least estimated by fossil records, because आपको इन सब चीजों के fossils नहीं मिलेंगे बेटा. ठीक है, बट पैलियोज़ोइक एरा में जो भी चीजें हुई, जो भी ऑर्गेनिजम्स का डेवलपमेंट हुआ, उन सब का फॉसिल्स वर एब्सोल्युटली सीन, एब्सोल्युटली अवेलेबल, एंड दैट इज व्हाई इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एरा विद रिस्पेक्ट टू योर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू. ठीक है, सो पैलियोज़ोइक एरा इज ऑल्सो रेफर्ड टू एज एज ऑफ एंशियंट लाइफ, एज ऑफ एंशियंट लाइफ. नाउ दिस इज दैट लाइफ. ठीक है, एंशियंट लाइफ का मतलब ये है कि आई टोल्ड यू इससे पहले कि स्कॉर्पियंस वेर एब्सोल्युटली ह्यूज साइज, ड्रैगन फ्लाई ह्यूज साइज के थे, मोलस्क भी ह्यूज साइज के थे, बड़े बड़े मोलस्क थे. ठीक है, एक स्पेसिफिक ऑर्गेनिज्म है विच इज नेम्ड एज एनमलोकारिस, प्री हिस्टोरिक प्री एवोल्यूशनरी टाइप का ऑर्गेनिज्म है, एंड दिस एनमलोकारिस इज नाउ एक्सटिंक्ट. But that was so ferocious. ये जो आप sci-fi movies में monsters देखते हो ना, ये monsters actually exist करते थे in the form of animals. ठीक है बेटा? So Paleozoic era is also referred to as the age of ancient life. मतलब आज की life को अगर आप compare करोगे और तब की life को compare करोगे, ज़मीन आसमान का फर्क है. Today cockroaches are pretty smaller, but that time cockroaches were huge. Today plants का जो vegetation है, plants का जो मॉडिफिकेशन है, कैनोपी है, दैट वाज वेरी, दैट इज वेरी कंपैरेटिवली लेसर, बट तब के जमाने में जो ऑर्गेनिजम्स ग्रो हो रहे थे, प्लांट्स जो ग्रो हो रहा था, दैट वाज मच मोर वाइल्ड. ठीक है बेटा, तो फॉसिल रिकॉर्ड्स वेर एस्टिमेटेड, इसीलिए हमने इसको पैलियोज़ोइक एरा बोला है. अब ये पैलियोज़ोइक एरा को हमने डिवाइड किया इनटू डिफरेंट पीरियड्स. ठीक है, सो पैलियोज़ोइक एरा is divided into periods. ठीक है, the first period under Paleozoic, the first period is the Cambrian period. ठीक है, order में याद करना बेटा ये सब. ठीक है, Cambrian period is that period where a specific organism called as trilobite. मतलब देखो बेटा ऐसा हो रहा था कि ट्राइलोबाइट बेसिकली बिलोंग्स टू मोलस्का, आज का जो आपने नियोपाइलिना देखा होगा. तो स्लोली एंड स्टेडी हो ऐसा रहा था बेटा कि सिलेंड्रेट एनिलिडा तो थे, ठीक है, बट फूड सोर्सेज अवेलेबल. अब बहुत सारे सिलेंड्रेट मारे गए, बहुत सारे एनिलिड्स मारे गए. ठीक है, एंड अब आते हैं मोलस्का के ऊपर. तो मोलस्का गॉट अ वेरी स्पेशल प्रॉपर्टी ऑफ हैविंग अ वेरी हार्ड कैल्सेरियस शेल. ठीक है, so that calcareous shell was acting as a support to acting as a survival strategy. ठीक है, so some specialized organisms developed and they were named as trilobites. So Cambrian period is also known as the age of trilobites. Trilobites आज extinct हो गए हैं बेटा. मतलब अगर आप trilobite को देखोगे तो ये ऐसा हमको उसकी जो fossil records हैं ये ऐसे दिखेंगे. डॉर्सल सरफेस है, इट्स दिस अगेन. उस डॉर्सल सरफेस के ऑर्गेनिज्म को आपको उल्टा करना पड़ेगा, यू विल हैव टू एक्सपोज दैट सॉफ्ट फ्लेशी पार्ट, एंड देन ओनली दीज ऑर्गेनिजम्स कुड हैव बीन ईटन अप. ठीक है, सो ट्राइलोबाइट्स, एज ऑफ ट्राइलोबाइट्स इज कैंब्रियन पीरियड. ट्राइलोबाइट्स का भी हमको कास्ट फॉसिल मिला है.
ठीक है, रॉक्स के नीचे कास्ट फॉसिल्स अवेलेबल है। ओके, सो इन अदर वर्ड्स बोलने का मतलब कि इस कंडीशन में हुआ क्या होगा कि अबंडेंस ऑफ मरीन एल्गे ना, अब मरीन एल्गे है तब जाकर, अगर वेजिटेशन बहुत स्ट्रॉन्ग है तब जाकर देयर इज स्कोप ऑफ एवोल्यूशन ऑफ दीज ऑर्गेनिजम्स, करेक्ट। सो केम्ब्रियन पीरियड में हुआ क्या, देयर वाज अबंडेंस ऑफ एल्गे, अबंडेंस ऑफ मरीन एल्गे, ओके। उसके बाद ओरिजिन ऑफ ट्राइलोबाइट्स, ठीक है। अब स्लोली स्टडी ट्राइलोबाइट्स अगर ओरिजिन हो रहा है, डोमिनेंस भी होंगे उनके, ठीक है। तो ओरिजिन ऑफ ट्राइलोबाइट्स के बाद देयर इज डोमिनेंस ऑफ ट्राइलोबाइट्स। अब अगर ट्राइलोबाइट्स भी बहुत ज्यादा नंबर में है, ठीक है, उनको भी ट्राइलोबाइट्स को भी खाना, ये बचे क्यों, व्हाई कुड दे एक्सपीरियंस दैट डोमिनेंस, बिकॉज ऑफ दैट हार्ड कैल्सियस शेल। But somewhere down the line, if number of trilobites are increasing, there has to be someone who will get back to business and who will destroy the amount of number of trilobites. So after Cambrian, there was the second period which took place, and the second period is Ordovician period. ये सब क्या ना सारा last name है, जो भी scientist लोगों ने अपना नाम last name से periods को नाम दिया। So Ordovician period is also referred to as the age of first vertebrates. Common sense, again common sense, मोलस्का है, इसको खाने के लिए ऐसे ऑर्गेनिजम्स चाहिए जो डेफिनेटली साइज में बड़े होंगे। सो स्लोली एंड स्टेडली देयर वर फॉर्मेशन ऑफ जॉ फिशेस। अब इसके बाद डायरेक्टली हमारा एडवर्टिंग में क्या होता है, डायरेक्टली फिशेस है, फिशेस के बाद एम्फीबियंस है, एम्फीबियंस के बाद रेप्टाइल्स है, मतलब ओशन में देयर वाज सो मेनी चेंजेस व्हिच वाज एक्सपीरियंस्ड, राइट। सो स्लोली एंड स्टेडली नाउ टू डिस्ट्रॉय, टू गेट ट्राइलोबाइट्स का नंबर इनटू अ रिक्वायर्ड नंबर, स्लोली एंड स्टेडली फिशेस स्टार्टेड टू डेवलप। बट ये जो फिशेस यहां पे डेवलप हो रहे थे, फिशेस आर द वर्टिब्रेट्स, राइट, ये जो फिशेस यहां पे डेवलप हो रहे थे, दे वर जॉलेस फिशेस, ठीक है। पहले जॉलेस फिशेस थे, उसके बाद जॉर्ड फिशेस आने लगे, एंड फिशेस के बाद एम्फीबियंस, एम्फीबियंस के बाद रेप्टाइल्स, एंड दैट इज हाउ द एंटायर सागा गोस, ठीक है बेटा। तो अभी हुआ क्या होगा यहां पे, चलो और तो किसी पीरियड में देखते हैं। अगेन देयर विल बी अबंडेंस ऑफ मरीन एल्गे, मरीन एल्गे इन अबंडेंस, देयर विल बी डोमिनेंस ऑफ मोलस्का, डोमिनेंस ऑफ मोलस्का, एंड टू डिस्ट्रॉय दिस मोलस्का देयर विल बी ओरिजिनेशन या ओरिजिन ऑफ, there will be origin of jawless fishes, and these jawless fishes are classified under a specific class called as ostracodermi, ठीक है, class ostracodermi, jawless fishes, ठीक है। अब जो नेक्स्ट एरा आया होगा, अब जॉलेस फिशेस से जॉर्ज फिशेस डेवलप होंगे, कॉमन सेंस, पूरी की पूरी एनिमल किंगडम भी लिखना है अभी यहां पे, ठीक है बच्चा, ठीक है। सो इन अदर वर्ड्स, ऑर्डोविसियन में जॉलेस फिशेस का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। अब जॉलेस फिशेस से क्या डेवलप होंगे, जॉर्ज फिशेस डेवलप होंगे, ठीक है। सो द नेक्स्ट पीरियड व्हिच वी विल बी टॉकिंग अबाउट, the third period, we are still talking about paleozoic era, ठीक है, मतलब अगर ट्राइलोबाइट मिला, ट्राइलोबाइट का फॉसिल मिला, तो हम बोलेंगे कि ट्राइलोबाइट, this ट्राइलोबाइट existing is from the Cambrian period of the paleozoic era. अगर हमको कोई जॉलेस फिश का फॉसिल मिला, तो हम बोलेंगे कि this particular organism, this particular fossil is been dated back to Ordovician period of the paleozoic era. So ऐसे हमको याद रखना है, और ये order याद रखना है, ठीक है। थर्ड पर्टिकुलर टाइम पीरियड इज
Silurian period. ठीक है, सो सिल्यूरियन पीरियड इज रेफर्ड टू एज द गोल्डन एज ऑफ फिशेस. यहां पे ओरिजिन ऑफ जॉफिश, ओरिजिन काफी है बेटा. ठीक है, अब ओरिजिन ऑफ जॉफिशेस हुए, जॉलेस फिशेस हुए, स्लोली एंड स्टेडली जॉ वाले फिशेस आते गए. ठीक है, सो स्लोली एंड स्टेडली डोमिनेंस स्टार्ट हो गया जॉर्ड फिशेस का, हो गया पर्टिकुलर पॉइंट. ठीक है, सो इन अदर वर्ड्स इसमें कंडीशंस क्या क्या लिखेंगे हम लोग, कोई स्पेसिफिक नाम नहीं है बेटा इसका. ठीक है, ओरिजिन ऑफ जॉर्ड फिशेस डोमिनेंस ऑफ द जॉर्ड फिशेस appearance of first land plants. अब slowly and steadily land को भी prepare होना पड़ेगा. Barren land भी कोई जगह रहता नहीं, तो land also has to be prepared because अभी fishes से क्या बनने वाले हैं, fishes से बनने वाले हैं amphibians. So slowly and steadily appearance of fishes का dominance यहाँ पे origin हुआ बेटा. Dominance next period में होता है. ठीक है, appearance of the first land plants, extinction extinction of trilobites. ठीक है बेटा, extinction of trilobites, that is one particular point. Sorry, extinction of trilobites यहाँ पे नहीं बेटा, trilobites और भी exist कर रहे हैं Permian period में, ये होंगे extinct होंगे. So यहाँ पे here we will have to talk about there is no extinction taking place here. ठीक है, सो लैंड प्लांट्स हो गए, उसके बाद डोमिनेंस ऑफ लैंड प्लांट्स अगर है. ठीक है, सो देयर विल बी अपीयरेंस ऑफ इंसेक्ट्स, अपीयरेंस ऑफ इंसेक्ट्स. अगर लैंड प्लांट्स है, इंसेक्ट्स भी डेवलप हो रहे हैं. ठीक है, एंड स्लोली एंड स्टेडली, तो अब जाकर एम्फीबियंस के पास खाने का फूड सोर्सेस भी अवेलेबल हो रहा है इन द सिल्यूरियन. ठीक है, the next period is referred to as the fourth period is referred to as under Paleozoic. The fourth period is Devonian period. Devonian period is referred to as the golden age of fishes. गोल्डन एज ऑफ फिशेस क्यों बोला, बिकॉज ये एक ऐसा टाइम था जब देयर वर ओनली फिशेस एंड फिशेस ऑन द फेस ऑफ द अर्थ, ऑन द इन द ओशन ओनली फिशेस, कोई और ऑर्गेनिजम्स है नहीं. जॉलेस फिशेस भी थे, जॉर्ड फिशेस भी थे, बट सिर्फ और सिर्फ फिशेस. ठीक है, अब ये फिशेस ने बाकी सब चीजों पे तो खाना चालू कर दिया, अभी आपस में एक दूसरे को खाने लगे. राइट, सो सम फिशेस, आई टोल्ड यू स्टोरी, मैंने आपको इससे पहले भी बताई, सम फिशेस दे स्टार्टेड टू लुक आउट फॉर अ सोर्स, दे स्टार्टेड टू लुक आउट फॉर अ वाटर सोर्स, शैलो वाटर. सो जैसे बेटा वो शैलो वाटर्स में आते गए, सेकंड दो नॉस्ट्रल्स थे एंड इट हैड अ डॉर्सल आई,
तो वो हम ये कंसिडर करते थे दैट इट इज मे बी इट इज एंड इट वाज समवेयर डाउन द लाइन ट्रैप्ड इन द रॉक. तो हम ये अज्यूम करते हैं बेटा कि ये कनेक्टिंग लिंक था प्लांट सॉरी कनेक्टिंग लिंक था फिशेस और एम्फीबियंस के बीच में. सो इन अदर वर्ड्स एंड दैट फॉसिल दे नेम्ड इट एज तिक्तालीक. तिक्तालीक फॉसिल is estimated to be of this period. तो घूम फिर कर तिक्तालीक क्या है बेटा? तिक्तालीक is nothing but a connecting link. It is a connecting link between fishes and amphibians. मतलब origin of amphibians होने वाला है. Origin of amphibians होगा in the next period. So that we will talk about in this particular section. ठीक है बेटा? So Devonian. So Devonian में ये सब चीजें हुई बेटा. ठीक है? So origin of Tiktaalik and abundance of fishes. The next period under Paleozoic era is the next one, that is fifth one, and it is the Mississippian era. Sorry, Mississippian period. Mississippian period. The Mississippi, जो river है, Mississippi area जो है. यूनाइटेड स्टेट्स का मिसिसिपी पेंसिल्वेनिया ये सब जो है ये अकॉर्डिंग टू दैट टाइम जोन अकॉर्डिंग टू दैट एरिया को नाम दे दिया गया. बाकी सब साइंटिस्ट लोगों के सरनेम्स हैं लास्ट की. ठीक है? सो मिसिसिपियन के ऊपर आते हैं. मिसिसिपियन इज नथिंग बट हियर इसको भी कोई स्पेसिफिक नाम नहीं है बेटा. इसमें चेंजेस क्या क्या होते गए लैंड में क्या क्या चेंजेस होते गए. Another particular point, there was evolution of seed ferns, evolution of gymnosperms on that particular point, increase in the number of sharks, increase in the number of sharks. ठीक है? So Mississippian sharks अगर number में increase होगा, so definitely कुछ organisms को बाहर जाना ही पड़ेगा. तो there was increase in the number of sharks. There were increase in the number of land insects. All this took place, or all of these are the prerequisite information, prerequisite requirement for development of a insect, development of a amphibian. So, which is next category, next to timeline, next period is sixth period, jo hai hamara. Sixth period is referred to as the Pennsylvanian period. Pennsylvanian period. Now, Pennsylvanian period is that time where origin of amphibians took place. Amphibians ka origin hua, they started to conquer the land, and amphibians also experienced the dominance in this particular period. ठीक है बेटा? So in other words, when you talk about वहाँ पे हुआ क्या? There were dominance of amphibians. अगर dominance of amphibians है, तो amphibians को भी खत्म करने के लिए किसी को आना पड़ेगा. तो जैसे ही dominance of amphibians हुआ, there were origination, origin of first reptiles, origin of land reptiles. Reptiles सिर्फ form हुए हैं. बहुत basic reptiles form हुए हैं. Not that massive dinosaurs, but very basic organisms have been formed. ठीक है? So dominance of amphibians. Amphibians की dominance के लिए responsible कौन था? Land insects. ठीक है? जब भी आप पढ़ोगे इसको बहुत ऐसे story के जैसे याद करोगे. समझे? So origin, all of this is very important for your base examination. इसके basis पे जो NCERT के questions हैं हम लोग discuss करेंगे.
ओरिजिन ऑफ लैंड रेप्टाइल्स पेंसिल्वेनियन पीरियड, ठीक है। सो ये सब कंडीशंस थे विद रिस्पेक्ट टू मिसिसिपियन एंड पेंसिल्वेनियन। आपको बुक्स में अगर आप देखोगे सो बोथ, नोट के जैसा लिख रहा हूं बेटा, बोथ मिसिसिपियन एंड पेंसिल्वेनियन पीरियड, बोथ मिसिसिपियन एंड पेंसिल्वेनियन पीरियड आर ऑल्सो रेफर्ड टू एज द कार्बोनिफेरस, कार्बोनिफेरस पीरियड, एंड दिस कार्बोनिफेरस पीरियड इज ऑल्सो रेफर्ड टू एज द गोल्डन एज ऑफ एम्फीबियंस। गोल्डन एज ऑफ फिशेस क्या था बेटा? गोल्डन एज ऑफ फिशेस वाज डेवोनियन पीरियड, ठीक है। कार्बोनिफेरस इज ऑल्सो रेफर्ड टू एज द गोल्डन एज ऑफ एम्फीबियंस, समझे। तो अभी रेप्टाइल्स चालू हो गए फॉर्म होना, रेप्टाइल्स का डोमिनेंस, छोटे छोटे रेप्टाइल्स स्टार्ट हुए हैं ना, जैसे एब्सोल्युटली स्मॉल, बिकॉज अभी तक डोमिनेंस किसका है? एम्फीबियंस का डोमिनेंस है। सो अब धीरे धीरे रेप्टाइल्स फॉर्म हुए, जनरेशन आफ्टर जनरेशन रेप्टाइल्स हैड दिस एबिलिटी ऑफ गिविंग क्लीडोइक एग्स, है ना। एम्फीबियंस की पॉपुलेशन, अभी छोटे छोटे जो रेप्टाइल्स है ये एम्फीबियंस के अंडे खाने लगे, सो एम्फीबियंस का वहां पे पॉपुलेशन कम होते गया, एंड दीज लैंड रेप्टाइल्स स्टार्टेड टू प्रोपगेट। नाउ स्लोली एंड स्टेडीली एज लैंड रेप्टाइल्स गॉट अबंडेंस ऑफ फूड, ठीक है, अगेन लैंड रेप्टाइल्स का भी फूड इंसेक्ट्स है, ठीक है, तो उन्होंने किसको टारगेट किया? एम्फीबियंस को टारगेट किया, एम्फीबियंस का नंबर कम हो गया, एंड स्लोली एंड स्टेडली दे आल्सो फेड ऑन दीज लैंड इंसेक्ट्स, एंड स्लोली एंड स्टेडली जनरेशन आफ्टर जनरेशन दे स्टार्टेड टू इंक्रीज इन द साइज, एंड ऑल ऑफ दैट हैपेंड इन द नेक्स्ट पीरियड व्हिच इज आल्सो रेफर्ड टू एज, व्हिच इज कॉल्ड एज द परमियन पीरियड। ऐसा एक कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा रहेगा, परमियन एक्सटिंक्शन, परमियन पीरियड। इट इज दिस परमियन पीरियड व्हेन ट्रायलोबाइट्स आल्सो केम इनटू एक्सटिंक्शन, ठीक है। सो परमियन पीरियड इज रेफर्ड टू एज एज ऑफ एंड ऑफ ट्रायलोबाइट्स, ट्राइलोबाइट्स कंप्लीटली एक्सटिंक्ट हो गए, ठीक है, और जो लार्ज दिस ऑल्सो शोड द एक्सटिंक्शन ऑफ लार्ज एम्फीबियंस, एक्सटिंक्शन ऑफ लार्ज एम्फीबियंस, ठीक है बच्चा। ओके, सो इन अदर वर्ड्स परमियन पीरियड में एम्फीबियंस, लार्ज एम्फीबियंस एक्सटिंक्ट हो गए, छोटे छोटे एम्फीबियंस अभी भी एक्जिस्ट कर रहे हैं, तो एम्फीबियंस का सबसे डोमिनेंट जो डोमिनेंस था वो खत्म होते आ गया बेटा, ठीक है। अब परमियन पीरियड के बाद जो नेक्स्ट पीरियड आया, नेक्स्ट परमियन पीरियड में यहां पे अपना पेलियोज़ोइक एरा खत्म हो जाता, ठीक है। सो इन अदर वर्ड्स अब परमियन पीरियड के बाद होता है द नेक्स्ट रेवोल्यूशन, the next revolution, we started up with the second revolution, iske baad hua hai the third revolution which is also referred to as the Appalachian revolution, iske baad hua beta third great revolution, third great revolution also referred to as the Appalachian revolution। एपलेशियन रेवोल्यूशन इसलिए बोला बेटा जब ये एक्सकवेशन करते थे, सो एपलेशियन माउंटेंस ए ऑल ऑफ दैट, ऑल ऑफ दिस इज एस्टैब्लिश्ड एंड इट इज बीन स्टडीड, मोस्टली इट कम्स फ्रॉम द वेस्टर्न कंट्रीज। सो एपलेशियन माउंटेन रेंज इज अ माउंटेन रेंजेस इन यूनाइटेड स्टेट्स। सो अगर मेरे को एक्सकवेशन करना भी है तो मैं पहला मेरा चॉइस ऑफ ऑप्शन क्या रहेगा, आई विल गो फॉर माउंटेन्स बिकॉज आई नो समवेयर डाउन द लाइन दिस माउंटेन्स हैव सो मेनी हिडन सीक्रेट्स अवेलेबल, ठीक है, दे हैव सो मेनी, दे हैव सेफगार्डेड सो मेनी यू नो सीक्रेट्स इन देम। सो दैट टॉक्स अबाउट एपलेशियन रेवोल्यूशन, ठीक है बच्चा, ठीक है, थर्ड ग्रेट रेवोल्यूशन। अब आपको ये सब ऑर्डर में याद करना है, ठीक है, केंद्रियन, ऑर्डोविसियन, सिल्यूरियन, डेवोनियन, मिसिसिपियन, पेंसिल्वेनियन एंड परमियन। तो इसको आप याद कैसे करोगे? थर्ड ग्रेट रेवोल्यूशन विल वाइंड अप आवर सेशन फॉर टुडे एट द थर्ड ग्रेट रेवोल्यूशन। इसके बाद जो नेक्स्ट होगा वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। सो
एपिलेशन, इसको याद कैसे करोगे? ऑर्डर में आपको याद करना है एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट, ये ट्रिक है, ठीक है? ट्रिक क्या है? कमला और शीला देवी मिस पेंसिल्वेनिया इज अ स्टेट, ठीक है? यूनाइटेड स्टेट्स में पेंसिल्वेनिया स्टेट है। मिस पेंसिल्वेनिया प्रेम से बदल, ठीक है बेटा? देखो बहुत ही सिंपल है, कमला कमला केम्ब्रियन और ऑर्डोविसियन, सीला सिल्यूरियन, डेवोनियन मिसिसिपियन, पेंसिल्वेनियन एंड परमियन, ठीक है? इसको ऑर्डर में याद कर सकते हो, कमला और सीला दो ऐसे औरतें थी, ठीक है, जिनमें टाई हो गया। कमला एक औरत थी, सीला एक औरत थी, तो जिनमें टाई हो गया कि मिस पेंसिल्वेनिया कौन बनेगा, ठीक है? तो दोनों ने गठबंधन कर लिया, दोनों ने टेक्निकली दे केम टू दिस पर्टिकुलर कंक्लूजन कि लेट्स नॉट फाइट, हम दोनों बन जाती है प्रेम से मिस पेंसिल्वेनिया। आई डोंट नो व्हाई बाय सेइंग दिस, बट टेक्निकली दिस इज हाउ यू विल बी रिमेंबरिंग दिस पर्टिकुलर एंटायर सीक्वेंशियल टॉपिक विद रिस्पेक्ट टू दी जियोलॉजिकल टाइम स्केल। तो अभी तक हमने कितने एरा बात कर लिए? वी स्पोक अबाउट 4 एरा, नाउ वी स्टिल हैव 2 मोर एरास टू कंप्लीट, ठीक है? एंड वी आल्सो हैव द अनदर टॉपिक व्हिच वाज रिलेटेड टू द पैलियोलॉजिकल एविडेंसेस, 2 मोर टॉपिक्स टू कंप्लीट विद रिस्पेक्ट टू दिस टॉपिक। आई वाज एक्सपेक्टिंग टू कंटिन्यू सम अप दिस पर्टिकुलर एंटायर सेशन विद रिस्पेक्ट टू जियोलॉजिकल टाइम स्केल, बट वो ऐसा हो गया कि मैं बहुत सारी चीजें आपको बताते गया, ठीक है, और बहुत कम लगता है, वेरी वेरी ऑनेस्टली। सो लेट मी नॉट टेक अप मच टाइम ऑफ योर्स, टिल देन टेक केयर ऑफ योर सेल्फ, गॉड ब्लेस यू एंड बाय बाय।